स्टार 9 टीवी न्यूज़ में आपका स्वागत है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में खांसी की सिरप छोटे बच्चों के लिए जानलेवा साबित हुई। पिछले कुछ दिनों में लगभग 10 मासूम बच्चों की मौत इस सिरप के इस्तेमाल से हो गई। पुलिस की जांच में सामने आया कि यह दवा, जो बच्चों के लिए खतरनाक थी और इस्तेमाल नहीं की जानी चाहिए थी, उसे एक डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया था। सिरप पीने के बाद बच्चों की किडनी पर असर हुआ और उनकी मौत हो गई। पुलिस ने लापरवाह डॉक्टर को गिरफ्तार कर लिया है और दवा बनाने वाली कंपनी पर भी केस दर्ज किया गया है। आप देख रहे हैं स्टार 9 टीवी न्यूज़। चैनल को सब्सक्राइब करना और फॉलो करना न भूलें।